ये गांव शान सुबह शांति की चादर ओढ़ लेता है रे। हल्क ने सोचा था ये गांव उसे सुकून देगा रे, लेकिन हल्क को क्या पता था रे कि यहाँ उसका सामना ताकत से नहीं डर से होने वाला है रे। अचानक भैंसों की आंखों में डर भर गया रे, जैसे उन्होंने कोई राक्षस देख लिया हो रे। हल्क हैरान था रे, भैंसे हल्क से क्यों भाग रही है रे। वो दौड़ा, फिसला, संभला रे, और गांव वाले हंसी रोक ही नहीं पाए रे। तभी हल्क को समझ आया रे, डर को ताकत से नहीं शांति से हराया जाता है रे। हल्क ने गुस्सा छोड़ा। आज हल्क नहीं लड़ा। आज हल्क लड़ा, आज हल्क जीता दिल से। अगर हल्क की ये अनोखी जीत आपको पसंद आई हो